तो हेलो गाइस, आज मैं आ गई हूँ राइस लेकर। तो यहाँ पे हैं भात है, कटहल का बिची, सुक्टी माछ, झींगा, सब मिक्सर की एक सब्जी है। यहाँ पे सुक्टी माछ है, यहाँ पे अच्छे क्या है, हम लोग इसे कहते हैं ढिकिया साग। तो चलो हमरा खाना खाते हैं। ये है कटहल का बिची, ये है ढिकिया साग। अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो बाय बाय। तो फिर मिलते हैं और एक वीडियो लेकर।